स्क्रॉल मत करना, आज का खेल शुरू हो रहा, एक नया खेल, तो सब लोग तैयार हो। तो सबसे पहले मेरी पारी है। मैं इस कंचे से सारे सोने को उठाऊंगा। अरे बहुत सारा हो गया। अब गिनती करता हूँ, 1 2 3 4 124 125 126 127। मैंने $12,700 जीत गया। तो अब मेरी पारी है। देखो मैं इस हथियार से इस सारे सोने को उठाऊंगा और इसको सारा सोना लूट लूंगा। अरे बहुत सारा हो गया। अब गिनती करता हूँ, 1 2 3 4 64 65 66। अब लाओ मेरे प्रॉफिट के पैसे। ये लो बंदरी, तुम्हारे $6,600। तो अब देखो मैं इस हथियार से इसके सारे सोने को कैसे लूटता हूँ। अरे अब बहुत हो गया। अब गिनती करता हूँ, 1 2 3 4 89 90 92। मैंने $9,200 जीत गया। उसे देखने से पहले इस वीडियो को लाइक सब्सक्राइब कर देना और अब लाओ मेरे प्रॉफिट के पैसे। ये लो महारानी, तुम्हारे $92,000।